है व्हाट्सअप गाइस। तो आज मैं आप लोगों के लिए ओप्पो F11 का अनबॉक्सिंग लेकर आ चुका हूं। अनबॉक्सिंग की वीडियो मैंने ये ओप्पो F11 फ़ोन बाई किया है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा ये फ़ोन कैसा और आप लोगों को कहां से लेना चाहिए। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, ताकि इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे उन लोगों को भी पता चल सके कि ओप्पो F11 प्रो कैसा है, उन्हें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। मुझे ओप्पो F11 के साथ उसके साथ एक गिफ्ट भी मिला हुआ है, सेल्फी एक्सपोर्ट बॉक्स। इसमें एक बोतल है पानी पीने के लिए तथा दूसरा सेल्फी स्टिक है। तो चलिए हम ओप्पो F11 को अनबॉक्स करते हैं। तो जब मैंने इसे ओप्पो के स्टोर पर बाई करने के लिए जब मैं इसे गया था, तो उसी समय मैंने इसके पन्नी को निकाल दिया था। तो चलिए हम बता रहे हैं इसमें क्या क्या इसका क्या क्या वेरिएंट है। 6128 है, 48 मेगापिक्सल का इसमें कैमरा मिलता था। हाइपर बूस्ट यहाँ पर मिलता है आपको। तो चलिए अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पर इस बॉक्स में प्रेशर बन जाता है, जिससे जल्दी खुल नहीं पाता है। इसे आहिस्ते आहिस्ते हम इसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पर इसमें कुछ ऊपर से एक इजेक्टर सा हमें मिलेगा। तो इसमें देखते हैं हम क्या क्या है। तो इसमें आपको सिम टूल इजेक्टर है, इसके बाद इसका बैक कवर है, इसमें टेम्पर और एक मैनुअल है। तो चलिए हम इसे साइड करते हैं। तो ये हमारा ओप्पो F11 प्रो है। कुछ इसका लुक ऐसा है। इसमें फिर आपका चार्जिंग ईयरफोन, चार्जिंग केबल। मैंने इसे स्टोर पर ही ओपन करके मैंने चेक किया कि वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, इसीलिए आप लोगों को ये थोड़ा खुला हुआ मिल रहा है। यहाँ पर इसमें एक ईयरफोन मिलेगा। ईयरफोन की भी क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैंने इसे स्टोर पर चेक किया था, बट मैं आप लोगों को अभी दिखा रहा हूँ। तो ये फ़ोन है हमारा हो गया हुआ ओप्पो F11 प्रो। तो देखिए इसकी कुछ लुक ऐसी है। इसमें डबल स्लॉट है। अगर आप एक मेमोरी लगाते हैं तो आप एक ही सिम लगा सकते हैं, या तो आपको डबल सिम लगाना है तो आपकी SD कार्ड नहीं लगेगी इसमें। अब SD कार्ड की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि 128 है इसका वेरिएंट। मैं सजेस्ट करूँगा 664 की जगह आप 128 ही लें, बहुत ही बेस्ट है। देखिए फ़ोन की लुक बहुत ही बेटर लुक है। यहाँ पर हम इसमें सिम इजेक्टर का प्रयोग करके हम इसके सिम स्लॉट को ओपन करेंगे। यहाँ पर बहुत ही डेंजर फिनिशिंग है इसकी। देखिए आप लोगों को दिख रहा है इसका मेटल फिनिशिंग। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ओपन हो चुका है। देखिए कुछ ऐसा है इसमें। हम इसमें अपने सिम को डालेंगे, इसके बाद हम इसे ओपन करेंगे। तो चलिए थोड़ी देर बाद हम सिम डाल लेंगे। पहले आप लोगों को मैं इसका लुक दिखा देता हूँ कैसा है। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। जो देखिए यहाँ पर ओप्पो का ओपनिंग शुरू हो चुका है। जो इसकी मेटल डिजाइनिंग बहुत ही बेस्ट है। ये मेटल फिनिशिंग है। आप लोगों को जो देखने में इसका लुक लग रहा होगा, बहुत ही एग्रेसिव लुक है इसका। यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, जिससे आपको बहुत ही। और यहाँ पर हम इंग्लिश कर देंगे। यहाँ पर हम तो हमारा फ़ोन अब बूट मेन्यू में जा चुका है। हमारा फ़ोन अब ओपन होगा। चलिए तब तक हम वीडियो को पॉज करते हैं, तब तक हमारा फ़ोन ओपन हो जाए। इसमें मुझे चार्जिंग मिला हुआ है, जो कि 4 एम्पियर का है। ईयरफोन बहुत ही बढ़िया। ईयरफोन की कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा होने वाली है। जो ईयरफोन मुझे मिला हुआ है स्टोर की तरफ से 1 ईयर गारंटी के साथ मिला हुआ है। चार्जिंग था ईयरफोन की साउंड क्वालिटी भी बहुत बेटर है। इसका जो किट है बहुत ही बड़ी बेस्ट किट मिला हुआ है। किट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो इसका चार्जिंग केबल था, ईयरफोन बहुत ही बेटर है। चलिए हम फ़ोन को ओपन करते हैं, दिखाते हैं आपको कैसा है। तो ये हमारा फ़ोन कुछ ऐसा है।
तो हम आप लोगों को इसके सेल्फी का कुछ दिखाते हैं जो मैंने फ़ोटो इससे लिया हुआ है। मैं आप लोगों को पिक दिखाता हूँ आप लोगों को। तो देखिए जो मैंने पिक लिया हुआ है इसकी क्वालिटी देखिए। मैंने ओप्पो के स्टोर में मैंने पिक लिया हुआ था। बहुत ही डेंजर यहाँ पर जूमिंग क्वालिटी बिल्कुल देखिए, बिल्कुल पिक नहीं फट रही है यहाँ पर। मैं आप लोगों को अभी मैं आपको एक फ़ोटो क्लिक करके दिखाता हूँ। मैंने नाइट मोड में भी कुछ पिक लिए हुए हैं। देखिए नाइट में यहाँ पर लाइट नहीं थी, फिर भी मैंने एक पिक लिया बिना विदाउट फ्लैश पिक। बिल्कुल अंधेरा थी, कम से कम नाइट के 12 बज रहे थे उस टाइम जब मैंने पिक लिया था। यहाँ पर आप लोगों को मैं अब इसके लॉक के बारे में दिखाने वाला हूँ। इसका लॉक जो कि बहुत ही फास्ट लॉक है। तो चलिए जैसे हम फ़ोन को अब लॉक करते हैं, तो मैंने यहाँ पर फ़ोन को लॉक कर दिया। अब मैं इसे जैसे ही मैं इसे अपना फेस दिखाऊंगा, देखिए बहुत ही फास्ट ओपन करेगा। तो देखिए जैसे ही मैं अब इसे मैं अपना फेस दिखाऊंगा, अब इसे ओपन कर देगा। इसे देखिए बहुत ही फास्ट है। यहाँ पर मैंने लॉक किया और इसे देखिए बिल्कुल सेकेंड का भी यहाँ पर टाइम नहीं लग रहा है। यहाँ पर देखिए मैंने अपने फ़ोन को लॉक किया, फिर बिल्कुल 1 सेकेंड का भी जो होता है ना टाइम यहाँ नहीं लग रहा है। और मैं आपको अब मैं इसके फिंगरप्रिंट को टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ, इसका फिंगरप्रिंट कितना फास्ट है। क्योंकि अब तो मेरे फेस के सामने होगा नहीं। अब मैं इसका फिंगरप्रिंट है ऐसे देखिए, फिंगरप्रिंट टच करते ही बहुत ही यहाँ पर फास्ट है। इसका जो फिंगरप्रिंट होने वाला है बहुत ही फास्ट है। यहाँ पर जैसे ही मैं इसके फिंगरप्रिंट पर रखता हूँ सीधे ओपन कर देता है। देखिए बहुत ही यहाँ पर फास्ट है। यहाँ पर रखा है, जैसे ही हमने लॉक किया यहाँ पर फिंगरप्रिंट टच करते ही यहाँ पर ये ओपन हो गया। तो हम इसके कैमरा क्वालिटी को आपको दिखाने वाले, इसका कैमरा क्वालिटी जो कि है कैसा है। इसका फ्रंट कैमरा का जो मैं लुक आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखिए इसका जो कैमरा ऐसे निकलता है। यहाँ पर मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसलिए आप लोगों को कुछ ऐसा दिख रहा है। ऐसे मैं आप लोगों को इसकी पिक्चर दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं आप लोगों को अभी एक फ़ोटो क्लिक करके दिखाता हूँ।